और लगवाएंगे साइलेंसर एंड बैंड पाइप। फिर दिखाते हैं आपको कैसी आएगी बाइक की आवाज़, एकदम कैडी वाली आएगी। ये आ गया अपना सिल्वन का साइलेंसर भाई लेके आए हैं, छोटू भाई, ओरिजिनल सिल्वन का साइलेंसर। एकदम बढ़िया है। तो इसमें दोनों बोल्ट कस दिए भैया ने, पहले लगाया था एक भाई ने, उन्होंने एक ही बोल्ट लगा था यहाँ बस, इसलिए तिरछा हो गया था। आप देखो बढ़िया गैप भी आ रहा है, एकदम दिखने में भी लग रहा है कि हाँ सेंसर लगा हुआ है। तो अब सुनाते हैं आपको आवाज़, देख गाइस, एक नंबर आ रही है गाइस आवाज़। अब सुनो चलते हो मैं आवाज़। और बैंड पाइप हमारा है सिल्मन का, सी बैंड पाइप हमारा है 1200 रुपये का। और हमारा है शॉर्ट बॉटल सिल्मन का, शॉर्ट बॉटल साइलेंसर 1200 रुपये। और हमें लगवाया इसके अंदर रिफ्लेक्टर लगवाया इसमें शॉकर में हमने, ताकि जो अभी नए वाले में आ रहे हैं BS4 है, कार्बोरेटर के अंदर गाड़ी है ये। तो गाइस अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब करो और बाइक को सपोर्ट करो बढ़िया वाला, ताकि हम लोग डालते रहे ऐसी वीडियो